मॉर्निंग मैम। गुड मॉर्निंग क्लास। गुड मॉर्निंग मैम। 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 गुड मॉर्निंग मॉर्निंग मैम। गुड मॉर्निंग क्लास। गुड मॉर्निंग मैम। गुड मॉर्निंग बच्चे। गुड मॉर्निंग मैम। गुड मॉर्निंग विभांशु। गुड मॉर्निंग मैम। गुड मॉर्निंग। गुड मॉर्निंग। गुड मॉर्निंग। गुड मॉर्निंग बेटा। Okay. What were we doing? Yesterday we have completed the history question answer. Okay. Now, any question answer of any of the chapter left? No, ma'am. All done, no? Flowcharts of civics. Flowcharts of? I'm civics. वो last period में कर ले. Okay, ma'am. है ना? Yes, ma'am. Over. What? Books and also not there. But we can do in the. बेटा फिर भी. Yes, ma'am. We can do in the. नहीं वो बात ठीक है. हम आपको सही में बताएं बेटा. Yesterday I went to school. I corrected some of the notebooks. I am not talking about class 10th. Class 10th I could not touch because class 9th good huge piles were there of the notebooks. I started with the class 9th first, right? What I have found, I don't know about class 10th. What I have found in the notebooks that I checked yesterday, that students are writing one page, two page, only for the sake of giving. And they feel that because my notebook has been submitted to school and school has the records that I submitted the notebook, so we will get marks. So if you people are under this impression, I will not give marks. I am telling you clearly. If I will not get sufficient work that has been done in the class, then I am not going to give marks to anybody. And I have told them also. मतलब ये क्या तरीका है बेटा एक जानते हैं एक पेज लिखा है केवल एक पेज कुछ नोटबुक्स ऐसी हैं जिनको देख के लगा कि हाँ इस बच्चे ने शुरू से लिखना शुरू करा है और ऐसा बिल्कुल नहीं है कि इसने आज ही एक ही दिन में बैठ के सब खत्म करा है प्रॉपर नोट्स बना रखे हैं प्रॉपर फ्लो चार्ट बना रखे हैं प्रॉपर क्वेश्चन आंसर्स करे हुए हैं प्रॉपर की टर्म्स लिखे हुए हैं जो भी चीजें हमने क्लास में करी हैं मतलब वो सब चीज जो थी इट वॉज देयर इन द नोटबुक और ये एक बच्चे के नहीं कम से कम भी नहीं तो 20-25 बच्चे ऐसे थे जिनकी नोटबुक्स में इस तरीके से था और कुछ कुछ ऐसे थे जो कि बॉदर ही नहीं कर पा रहे हैं काम करने के लिए मतलब एक बच्चे की कॉपी एकदम न्यू सिर्फ एक पेज लिखा हुआ है उसमें उस एक पेज में भी फर्स्ट साइड इज कवर्ड सेकेंड साइड इज नॉट कवर्ड मतलब एक साइड में आपने लिख दी है बस जो एक पेज में जितना आ गया बस तो क्या ये मजाक वजाक है नोटबुक का काम ये तो हम ये इंश्योर करते हैं कि बच्चे ने जो है सारी चीजें अच्छे से कर ली हैं ये इसलिए थोड़ी है कि जो है आप जो है केवल आपको क्योंकि काम देना है इसीलिए आप काम दे रहे हैं आश्रय सेठी बेटा आश्रय आर यू देयर इन द क्लास आश्रय आर यू देयर आश्रय मैम ही मैसेज मी सेइंग मैम दैट ही हैज सम प्रॉब्लम विद हिज माइक ही कैन राइट इट इन द चैट बॉक्स आल्सो नो Okay, mic is not working, but am I audible to you? You can listen to what I am saying, no? Yes? Fine. I will speak to you later on. Not right now here in the class. Chaliye.
only flowcharts are left for the civics chapter, right? Rest everything of the pending chapters done. Nothing left now. Yes, ma'am. Yes, ma'am. Yes, ma'am. Fine. So let us start with a new chapter today. Yes, ma'am. Fine. हमारे पास कितना टाइम होगा ये कवर करने के लिए? You have your classes till 30th, right? 30th को क्या पड़ेगा हमारा? Wednesday. ठीक है मंडे. Wednesday. Sure. Tomorrow we have class. हमारे पास तीन पीरियड्स होंगे तो कवर. ठीक है चलिए. So next chapter that we have in history is the age of industrialization, right? Yes. Okay, ma'am. Starting. Ji, beta. Ma'am, history chapter. I, you are not clear. Be a little louder, Nana. Is it of history only, no? History, yes. Age of industrialization. I think in class 8, you must have done a chapter of which was on industrialization, right? Yes, ma'am. Okay. Yes, ma'am. Fine. See, this chapter that we have, the age of industrialization, it is a very interesting chapter, very easy chapter, very easy. Why it is easy? Because already you have done this chapter in your previous classes. I think in class 4th, 5th also, some part of it was there. And in class 8th also, you had a whole chapter based on it, right? Now, before I start with this, let me ask you certain, you know, general questions. What is industrialization? Can anybody tell? Ma'am, the setting up of industry. The setting up of industry. Production of goods with the help of machines. Ma'am, the mechanizing. Development of the country on the basis of setting up different industries and all. Ma'am, industries were formed and mostly machines were used for work. Ha, you can say this. Very good. So ma'am, you the especially era cotton. Yes. Ma'am, the era of economic development of a country through industries are known as industrialization. Very good. This is also correct. Very good. The production of goods with the help of machines and factories. Yes. Yes, Pavni. Ma'am, traditional methods of producing goods was left behind and use of machinery and technology was taken up. Exactly. Instead of man-made good or the handmade goods, machines were preferred for producing goods. There were certain advantages and disadvantages of both this industrialization, right? Right? Yes, ma'am. Okay. Yes, ma'am. I am sharing a PPT with you all. So through that PPT, we'll do it. Okay. Give me a minute. This PC downloads. Yes, it is considered to be the backbone of the Beta, can you see the screen? Yes, ma'am. Age of industrialization, they have shown. See, in the beginning of the chapter, you have these two pictures. Now, what is the relevance of these two pictures that we will read later on? But let us come to this. See, in this chapter, we are going to read about the proto-industrialization. Then we are going to read about hand labor and the steam power. Then industrialization in the colonies, factories, coming up of factories. Then peculiarities of industrial growth and the markets for goods. Abhi ye proto-industrialization
क्या था, कैन एनीबडी टेल, हैव यू एवर कम अक्रॉस दिस टर्म प्रोटो इंडस्ट्रियलाइजेशन? नो मैम. नो मैम. ये जो प्रोटो इंडस्ट्रियलाइजेशन है, बेसिकली इसको हम अर्ली फेज बोलते हैं ऑफ इंडस्ट्रियलाइजेशन, वेयर यू नो लार्ज स्केल प्रोडक्शन टुक प्लेस टू मीट द इंटरनेशनल मार्केट डिमांड्स एट अ डिसेंट्रलाइज्ड यूनिट्स बट नॉट एट फैक्ट्रीज, राइट? अगर हम इंडस्ट्रीज की बात करते हैं तो इंडस्ट्रीज का मतलब क्या होता है, जहां पे मशीन होती है, जहां पे फैक्ट्री सेटअप करा जाता है फॉर प्रोडक्शन. बट प्रोटो इंडस्ट्रियलाइजेशन एक ऐसा फेज था, बिफोर इंडस्ट्रियलाइजेशन एक ऐसा फेज था जहां पे लार्ज स्केल में प्रोडक्शन होता था, बट वो प्रोडक्शन एक जगह पे नहीं होता था, डिफरेंट यूनिट्स में, डिसेंट्रलाइज्ड यूनिट्स में होता था. इंडस्ट्रियलाइजेशन होने के बाद फैक्ट्रीज, इंडस्ट्रीज आई, बड़े बड़े मशीन जो है इंस्टॉल हुए, उन बड़े बड़े मशीन से एक ही जगह पे हर तरीके की चीज को प्रोसेस किया जाता. जैसे आज की डेट में अगर हम बात करते हैं कॉटन टेक्सटाइल की, तो पहले के टाइम में क्या होता था, कहीं पे जो है कॉटन बॉल से थ्रेड बन रहा होता था, कहीं पे उसका फाइबर फैब्रिक बन रहा होता था, उसके बाद कहीं पे उसको प्रोसेस किया जाता था, तो अलग अलग जगहों पे काम होते थे. बट आफ्टर इंडस्ट्रियलाइजेशन ये सारे प्रोसेसेस एक ही जगह पे होने लगे, भले ही उनके डिविजन्स होंगे उसके अंदर, बट देवर अंडर वन रूफ. ठीक है, तो ये प्रोटो इंडस्ट्रियलाइजेशन बेसिकली वो फेज था जब लार्ज स्केल प्रोडक्शन होता था बट डिसेंट्रलाइज्ड यूनिट्स को यूज किया जाता था फॉर द प्रोडक्शन. ठीक है, यस मैम, राइट. अब कह रहा है कि जो अर्बन एरियाज थे, अर्बन एरियाज इन यूनिट्स को जो कंट्रोल करते थे वो कैसे करते थे, जो क्राफ्ट गिल्ड्स होती थी, ठीक है, अर्बन एरियाज में, मतलब शहरों में, टाउन्स में, और जो आपके जो रूरल एरियाज थे वहां पे मर्चेंट्स जो थे उनके अपने खुद के प्रोडक्शन यूनिट्स हुआ करते थे. अगर आपने पुरानी मूवीज देखी हो, पर्टिकुलरली अगर आपने वो एरा देखा हो जहाँ पे की ब्रिटिश, मेरे ख्याल से साउथ का एक स्टेट था, मुझे एग्जैक्टली नाम याद नहीं आ रहा है, आई विल टेल यू. तो एक देयर वाज वन मूवी, उसमें दिखाया गया था कि किस तरीके से बिफोर इंडस्ट्रियलाइजेशन कैसे प्रोडक्शन होता था, किस तरीके से यू नो दीज पीपल हैड डिफरेंट पीपल, जैसे मिडलमैन होते हैं, तो भाई वो शहरों में और गांव में जाके किस तरीके से प्रोडक्शन को, हाँ, जो जो प्रोड्यूस यूनिट्स हुआ करती थी उनको किस तरीके से जो है एक दूसरे से एक्सचेंज करते थे, किस तरीके से प्राइजेस उनके डिसाइड होते थे. तो उस पर्टिकुलर उसमें से पूरा यही बताया कि yes, इंडस्ट्रियलाइजेशन किस तरीके से पीपल वर इनटू ऑल दीज थिंग्स. अब वो क्या करते थे उसमें, उनके अपने कुछ मतलब कोई उनके उसके लिए कोई ना कोई बॉन्ड वो लोग साइन नहीं करते थे, कुछ इस तरीके का नहीं होता था. इट वाज एवरीथिंग वाज वर्बल, मतलब आपके बात का भरोसा करके आपने कहा कि आपको 50 यूनिट्स चाहिए और आप 50 यूनिट्स के व्हाटएवर प्राइसेस दे वर आस्किंग दे हैड लाइक दे यूज्ड टू नेगोशिएट. जहां पे सबसे सस्ते में मिल जाता था उनको, जो लोग बहुत चीप रेट्स पे कर देते थे वहां पे वो लोग वो उन्हीं को जो है अपने ऑर्डर्स प्लेस कर देते थे. ठीक है, आज की डेट में भी हम लोग क्या करते हैं, अमेजोन वगैरह से हम यूनिट्स मंगाते हैं, जो लार्ज यूनिट्स मंगाते हैं तो उनको कुछ पर्टिकुलर डिस्काउंट मिल जाता है, जो सिंगल यूनिट बनाते हैं उनको नहीं मिल पाता है. तो उस टाइम पे भी ये जो प्रोसेस था उसमें जो हमारे मीडिएटर्स हुआ करते थे, इन मीडिएटर्स का बहुत इंपॉर्टेंट रोल होता था. ये मीडिएटर्स जो है प्रोड्यूस्ड गुड्स को उन लोगों के पास पहुंचाते थे जो कि उनको बेचते थे, और जो लोग मैन्युफैक्चरिंग करते थे उनके लिए भी ये बहुत इंपॉर्टेंट थे, क्योंकि ये उनके लिए ऑर्डर्स लेके आते थे कि कहाँ पे कितनी चीज रिक्वायर्ड है, क्या रिक्वायर्ड है, उन सबको करते थे ये. ठीक है, नाउ दिस प्रोटो इंडस्ट्रियलाइजेशन, हाँ, दिस प्रोटो इंडस्ट्रियल सिस्टम विच वॉज देयर, इट वॉज प्रिवेलेंट इन इंग्लैंड एंड सम अदर पार्ट ऑफ यूरोप मच बिफोर द कॉन्सेप्ट ऑफ द फैक्ट्रीज दैट केम अप. ठीक है, बहुत फैक्ट्रीज वगैरह के आने से बहुत बहुत पहले से ये कॉन्सेप्ट जो है इंग्लैंड में प्रिवेलेंट था, राइट? यस मैम. ओके, चलिए, डू यू पीपल हैव बुक्स विद यू?
Yes, ma'am. What are guilds? What are guilds? Ma'am, guild. बेटा गिल्ड्स आर द एसोसिएशन नो, जैसे एक जो क्राफ्ट्समैन हुआ करते थे, अगर कोई एक तरीके का काम करता है उनकी उनकी एसोसिएशन उनके वो अपने आप को ऑर्गेनाइज करते थे, अपने आप को एक ग्रुप बना लेते थे और उस ग्रुप को ही गिल्ड्स बुलाते थे। क्लास सिक्स में आपने पढ़ा होगा जब जब एंशियंट जब अर्ली ह्यूमंस जो थे, जब इन्होंने सेटल्ड लाइफ जीना शुरू करा, जब इन्होंने ट्रेडिंग शुरू करी, जब ये आपके वो बन के आए, जब किंगडम्स उभर के आए, जब ये ट्रेड करने लगे, तो इन्होंने उस ट्रेडिंग में क्या हुआ कि जो लोग एक जैसा काम करते थे उन्होंने अपने आप को एक साथ एसोसिएट कर लिया और वो उस एसोसिएशन को इन्होंने गिल्ड का नाम दिया। तो जैसे जितने भी जो लोग कढ़ाई का काम करते थे या जो बुनाई का काम करते थे, इन्होंने अपने आप को एक ग्रुप में ऑर्गेनाइज कर लिया और उस ऑर्गेनाइज्ड ग्रुप को इन्होंने गिल्ड का नाम दे दिया। तो उस टाइम पे मतलब बिफोर इंडस्ट्रियलाइजेशन ये जो गिल्ड्स थे ये बड़े इंपॉर्टेंट थे। उसका कारण ये था कि सारे के सारे एक स्पेशलाइजेशन किसी एक वर्क में स्पेशलाइजेशन करने वाले लोग एक साथ जुड़े होते थे, इनकी मोनोपोली होती थी। क्या होती थी इनकी? मोनोपोली। मोनोपोली समझ मोनोपोली समझते हैं क्या होती है? ठीक है बेटा, डिसेंट्रलाइज मतलब होता है एक जगह पे जहां पे सारे काम नहीं होते हैं, अलग अलग पार्ट्स में डिवाइडेड होके का जब हम काम कर सेंटर, जैसे आपने वो सिस्टम सुना होगा ना, सेंट्रलाइज्ड एसी है ये बिल्डिंग, सुना है आपने? सेंट्रलाइज्ड एसी बिल्डिंग मतलब क्या होता है? कैन एनीबॉडी एक्सप्लेन? आप लोग सब साइंस के स्टूडेंट्स हो। यस Ma'am, we have heard but not know the exact meaning of it. I don't know the meaning. अच्छा, centralized का मतलब होता है कि जैसे आपने देखा होगा कई कई जगहों पे अलग अलग रूम्स में एसीज लगे हुए हैं, पर centralized का मतलब होता है एक जगह पे उसको फिक्स कर दिया और उसके जो यूनिट्स होते हैं, आउटलेट्स होते हैं, वो सब जगह पे डिवाइड कर दिए जाते हैं। हाँ जी बिल्कुल बिल्कुल गार्गी, एसी एयर कंडीशनिंग इज डन बाय अ सिंगल यूनिट ऑफ एसी और ये इंश्योर किया जाता है कि उसको जो है जितने भी रूम्स हैं, जितने भी जगह पे चाहिए उन जगह पे सेंट्रलाइज तरीके से उसको बांट दिया जाए। ठीक है, ऐसा नहीं है कि एक रूम में बहुत अच्छी से एसी की हवा लग रही है, एसी का वो इम्पैक्ट आ रहा है, दूसरे रूम में एसी का इम्पैक्ट आ ही नहीं रहा है, एकदम सेंट्रलाइज तरीके से पूरे सिस्टम को मेंटेन करके जो है दिया जाता है। ठीक है, और डिसेंट्रलाइजेशन का मतलब क्या होता है? डिसेंट्रलाइजेशन का मतलब होता है जहां पे चीजों को अलग अलग जगहों पे करवाया जाता है, एक जगह पे नहीं करवाया जाता है। ठीक है, गॉट इट? यस मैम, यस मैम, फाइन। यस मैम, फाइन, ओके। Then we will be reading about. अब इस चैप्टर में आपको स्टेजेस ऑफ इंडस्ट्रियलाइजेशन भी देखने को मिलेंगी। कैसे? जैसे प्रोटो इंडस्ट्रियलाइजेशन के बाद क्या हुआ, धीरे धीरे फैक्ट्रीज का सेटअप होने लगा, उसके बाद बड़ी बड़ी इंडस्ट्रीज आई। अब जब धीरे धीरे फैक्ट्रीज सेटअप होने लगी तो उनपे काम होने लगा, स्मॉल स्केल पे काम होने लगा, बट धीरे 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 ये काम जो है लार्ज स्केल पे होने लगा अंडर द इंडस्ट्रीज दैट वर पुट अप, राइट? यस मैम, चलिए लेट मी शेयर द बुक ऑल्सो। मैम, यस बेटा, मैम मीन्स द आइडिया ऑफ मैन्युफैक्चर प्रोड्यूसर एंड कंज्यूमर वाज बिल्ड अप बिफोर द एज ऑफ इंडस्ट्रियलाइजेशन ओनली। यस यस, इट वाज बिल्ड अप लॉन्ग टाइम बैक, बट देन द वे दीज पीपल वर डूइंग इट वाज नॉट अ इट वाज
like you know what they used to do under this proto-industrialization, what they used to do, there were several people, you know, they were divided into parts. They used to go to villages, small areas where these guilds were there, and they used to place their orders that we want this much unit of a particular article. Then to the other group, they used to ask for something else. Like वो एक होता है ना जिसे हम आपको बताएं क्या चीज I'm not getting it. Survey based manufacture. हाँ बिल्कुल कि भाई आप जगह जगह जा रहे हो और आप देख रहे हो कि भाई क्या चीज आपके फायदे की है क्या चीज से आपको मैक्सिमम बेनिफिट मिल सकता है मतलब उसमें क्या होता था ये लोग क्या करते थे मैम दिस वे मिडिल पर्सन वुड गेन द मोस्ट एंड कैन कंट्रोल द प्राइसेस एट हिज ओन विश एग्जैक्टली हमेशा ऐसे ही होता है कि जो मिडिल मैन होते थे वो हमेशा से उन्होंने जो है हमेशा से उनको चीजें बेनिफिट मिला है जो मिडिल मैन होता है रीजन बीइंग कि वो दोनों पार्टी से जो है काफी अच्छी अमाउंट में जो है मनी लेता है ठीक है बेटा कैन यू सी द स्क्रीन ओके मैम कैन यू सी द स्क्रीन ऑफ यस मैम इट्स विजिबल यस मैम यस मैम ठीक है नाउ सी टॉकिंग अबाउट दिस डाउन ऑफ द सेंचुरी March and two step. Now this is a very famous, you know, it is a front cover which came up in 19. Can we have one of you reading this? Chalo, can we have Viresh? Chalo, beta Viresh ko padh do ek. Viresh, padho beta. In 1900. A popular music publisher, E.T. Paul, produced a music book that had a picture on cover page announcing the dawn of the century. As you can see from the illustration, at the center of the picture is goddess-like figure, the Angel of Progress, bearing the flag of the new century. She is gently perched on a wheel with wings, symbolizing time. Her flight is taking her to the future, floating about behind her are the signs of progress, railway, camera, machines, printing press, and factory. Carry on. The glorification of machines and technology is even more marked in a picture which appeared on the pages of a trade magazine over 100 years ago. It shows two magicians. The ones at the top is Aladdin from the Orient who built a beautiful place with his magic lamp. The one at the bottom is the modern mechanic who with his modern tools weaves a new magic, builds bridges, shapes, towers and high-rise buildings. Aladdin is shown as representing the East and the past. The mechanic stands for West and modernity. Right now, these two pictures that we see, these two pictures which you can see on the screen, that was the detailing of these two pictures. Now, see in this dawn of the century, they are saying that you know times are changing, and in the second picture, they have shown how you know times have changed. Earlier, by just rubbing a lamp, things would change, but now a person himself has the tools and he is so powerful, so strong that he can, you know, build strong structures with the help of machines, with the tools that he has in his hands, right? Mom, what tool is in his hands? जो भी क्लियर देखो जो भी दिख रहा है पिक्चर में भाई दे आर बेसिकली टेलिंग की टेक्नोलॉजी को यूज करके दे हैव चेंज्ड द फिजिकल फेस ऑफ द अर्थ जहां पे कभी केवल लैंड या फॉरेस्ट हुआ करते थे नाउ यू कैन सी यू नो ह्यूज बिल्डिंग्स डिफरेंट स्ट्रक्चर्स जैसे यहाँ पे आपको क्या क्या इस पर्टिकुलर पिक्चर में व्हाट ऑल फिगर व्हाट ऑल थिंग्स यू कैन सी मैम शेप ब्रिज एंड मैम एफएल टावर बिल्डिंग ठीक सो दिस वाज ऑल बिकॉज ऑफ द टेक्नोलॉजी दैट वाज डेवलपिंग बिकॉज ऑफ द industrialization that has happened right Shelly. yes ma'am
is the meaning of Aladdin is shown as representing the East and the past. The mechanic stands for the West and modernity. बेटा ये आपने अलादीन की स्टोरीज पढ़ी हैं? Yes ma'am. अलादीन कहाँ पे था? कहाँ पे किस जगहों पे अलादीन के बारे में बहुत ज़्यादा आप सुनते हो? Ma'am, ईरान, इराक साइड. है ना? तो उन उनको हम क्या बोलते हैं? उन जगहों को हम क्या बोलते हैं? ओरिएंट कंट्रीज बोलते हैं ना उनको हम? Yes ma'am. तो इसीलिए उसने जैसे यहाँ पे वो बता रहा है कि it shows two magicians. The one at the top is Aladdin from the Orient who built a beautiful palace with his magic lamp. वही मतलब पहले सिर्फ एक magic lamp को rub करने से he would get these structures. ठीक है, but बाद में क्या हुआ कि बाद में जो दूसरा magician जिसके बारे में they are talking about, वो जो magician है वो भी उतना ही strong और उतना ही powerful है जितना Aladdin था, but वो lamp को rub करके नहीं बना रहा है ये सब, वो technology को use करके ये सब चीजें कर रहा है, है ना? Yes, ma'am. हाँ, मतलब आपके बड़े बड़े ब्रिजेस बना रहा है, ships बना रहा है, towers बना रहा है, high rising buildings बना रहा है, पर वो कैसे बना रहा है? वो टेक्नोलॉजी को यूज करके. उसका जो मैजिक है दैट इज डिफरेंट. वो मैजिक क्या है? वो टेक्नोलॉजी है वो मैजिक. बट ऊपर वाले उसमें जो अलादीन है उसके लिए मैजिक क्या था? रबिंग दैट लैम्प, मैजिक लैम्प, सिटिंग एट वन प्लेस एंड डूइंग एनीथिंग एनी वे. ठीक. Yes, ma'am. Okay, can you read the next paragraph? Ashray, ma'am, in dawn of the century, ma'am, we can't see that there are factories. Dawn of the century में factories नहीं है बेटा. Okay, building. ma'am. उन्होंने सिर्फ ये दिखाया है कि देखो इसमें देखो उस picture की देखो description में क्या लिखा है. At the center of the picture is a goddess-like figure, the angel of progress. Bearing the flag of the new century, she is gently perched on a wheel with wings. मतलब wheel मतलब किस चीज का symbol होते हैं? Progress का, moving. जब हम लोग move करते हैं regular तो हम progressive path पे हम move कर रहे हैं, तो वो wheel पे है, उस पे wings लगे हुए हैं, तो उसका मतलब क्या है कि वो जो changes industrialization की वजह से जो changes आने वाले हैं या जो technology जो develop हो रही थी उस time पे जो technologies introduce हो रही थी उनसे जो changes हो रहे थे उसको show करा गया है इसके अंदर कि भाई व्हील जो है प्रोग्रेस थ्रू आउट प्रोग्रेसिव रहने का जो है मैसेज देता है और विंग्स आपको हर उस जगह पे ले जाते हैं जहां पे आप जाने के इच्छुक हो. तो जब आप टेक्नोलॉजी को यूज कर रहे हो जब इंडस्ट्रियलाइजेशन हो रहा है धीरे धीरे जब टेक्नोलॉजी इंट्रोड्यूस हो गई है तो उस टेक्नोलॉजी की हेल्प से आप बहुत कुछ ऐसा कर पा रहे हो जो आपने कभी सोचा भी नहीं था. भाई इंसान आसमान में उड़ रहा है, पंखों से थोड़ी उड़ रहा है, फेदर्स थोड़ी लगे हैं इंसान को, बट टेक्नोलॉजी ऐसी है कि वो फ्लाइट से उड़ रहा है, जा रहा है आसमान में बादलों के बीच, जा रहा है नहीं जा रहा है? Yes, ma'am. Yes, ma'am. And it shows yes, ma'am. That her flight is taking her into the future, floating about behind her at the sign of progress, railway, camera, machines, printing press and factory. ये सब आपको पीछे पिक्चर में दिख रहा है नहीं दिख रहा है? Yes, ma'am. ठीक है, तो yes, ये हाँ इन दोनों के सिंबॉलिक बस वो है कि भाई एक में वो दिखा रहे हैं कि भाई अब चीजें बदल रही हैं और दूसरे में उन्होंने दिखाया है कि दो मैजिशियंस हैं, एक जो आज की टाइम का मैजिशियन है जो टेक्नोलॉजी को यूज करके बड़े बड़े स्ट्रक्चर्स बना रहा है और एक उस टाइम का मैजिशियन था जो कि केवल एक लैम्प को रब करने से जो है बड़े बड़े स्ट्रक्चर्स बना लेता था. बट देवर ऑल इमेजिनरी, ये रियलिटी है, इसमें रियलिटी को शो कर रहा है. ठीक. Yes, ma'am. Can we have the third paragraph by Stuti Upadhyay? May I? But Stuti. Yes, ma'am. Stuti Upadhyay. Yes, ma'am. Yes, ma'am. These images offer us a triumphant account of the modern world. Within this account of the modern world is associated with rapid technological change and innovations, machines and factories, railways and steamships. The history of industrialization thus becomes simply a story of development, and the modern age appears as a wonderful time of technological progress. Carry on. Should I continue? Yes, beta, carry these on. Images and,
These images and associations have now become part of popular imagination. Do you not see rapid industrialization as a time of progress and modernity? Do you think that the spread of railways and factories and construction of high-rise buildings and bridges is a sign of society's development? How have these images developed, and how do we relate to these ideas? Is industrialization always based on rapid technological development? Can we today continue to glorify continuous mechanization of all work? What has industrialization meant to people's lives? To answer such questions, we need to turn to the history of industrialization. In this chapter, we look at the history by focusing first on Britain, the first industrialization nation, and then India, where the pattern of industrialization change was conditioned by colonial rule. Fine. See, before we read about what things have, what industrialization has done to us, we need to see that how this industrialization happened. What were the factors responsible for it, right? And how these colonies, like, you know, if you see, because industrialization first happened where? Which country the industrialization happened for the first time? ब्रिटेन इंग्लैंड में हमने पढ़ा है चैप्टर 1 में हुआ था ब्रिटेन इंग्लैंड में ही हुआ था ठीक है अब इंग्लैंड वाज वन सच कंट्री जो कि बहुत स्ट्रॉन्ग बहुत ही पावरफुल कंट्री थी जिसने बहुत सारे कंट्रीज को अपना कॉलोनी बना के रखा हुआ था और जब जब इंग्लैंड में जब ये इंडस्ट्रियलाइजेशन हुआ तो किस तरीके से मशीन्स के इंट्रोडक्शन के बाद कैसे प्रोडक्शन के लिए रॉ मटेरियल की रिक्वायरमेंट थी और उस रॉ मटेरियल की रिक्वायरमेंट को पूरा करने के लिए फुलफिल करने के लिए हाउ पीपल हाउ दीज कॉलोनाइजर्स दोज हु वर देयर और द यूरोपियन पावर्स विच वर देयर दे सेट ऑन अ वॉयज वेयर दे वॉन्टेड टू कॉन्कर सम ऑफ द कंट्रीज एंड हैव अ कंट्रोल ओवर देम एंड utilize the resources that were available there. India is one such example. आप देखो इंडिया में इंडस्ट्रीज डेवलप इसी वजह से हो पाए क्योंकि जो कॉलोनाइजर्स थे उनको रिक्वायरमेंट थी रॉ मटीरियल की और जब यूरोप में यूरोपियन जब आपका ये हुआ था जब वर्ल्ड वॉर हुई थी तब इंडस्ट्राइजेशन जब यूरोपियन इंडस्ट्रीज जो है एकदम काम बंद हो गया था वहां पे कुछ भी मैन्युफैक्चरिंग नहीं हो रही थी उसके उस टाइम पे जो वो कंट्रीज जो कॉलोनीज थी यूरोपियन पावर्स की उन लोगों ने वहां पे इंडस्ट्रियलाइजेशन वहां पे मशीन्स वगैरह इंस्टॉल करवाए जिससे कि दे कुड यूटिलाइज दोज रॉ मटेरियल दैट वर प्रोड्यूस्ड एंड द फिनिश्ड गुड्स कुड बी प्रोवाइडेड टू द इन द यूरोपियन मार्केट. एक फेज ऐसा भी आया था कि यहाँ पे डेवलपमेंट हुआ इंडस्ट्रीज पुट अप करी गई ओनली टू फुलफिल द डिमांड्स ऑफ द यूरोपियन मार्केट राइट. एक बार पढ़ने दो ये कोई सब बच्चे नहीं पढ़ पाते हैं ना. सृष्टि आर यू देयर? यस मैम. हाँ पढ़ो बेटा. बिफोर द इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन all too often we associate industrialization with the growth of factory industry. When we talk of industrial production, we refer to factory production. When we talk of industrial workers, we meant factory workers. History of industrialization very often began with the setting up of the first factories. There is a problem with such ideas. Even before factories began to dot the landscape in England and Europe, there was large-scale industrial production. Ma'am, actually, there is a misprint. Can you tell which word is there? Production for an international market. For international market. This was not based on factory man history. Many historians now refers to this phase of industrialization as proto-industrialization. Okay. In the 17th... Wait. Can we have Ananya reading? Can we have Ananya Singh reading? Ananya, are you there? Okay, Kanika? Yes, ma'am.
हाँ नन्या पढ़ो बेटा, सॉरी कनिका, कनिका रीड। मैम कनिका, हाँ रीड रीड। Read, beta. In the 17th and 18th centuries, merchants from the towns in Europe began moving to countryside, supplying money to peasants and artisans, persuading them to produce for an international market. With the expansion of world trade and acquisition of colonies in different parts of the world, the demand for goods began growing, but merchants could not expand production within towns. This was because here urban crafts and trade guilds were powerful. Trade guilds were powerful. These were associations of producers that trained craftspeople, maintained control over production, regulated competition and prices, and resisted the entry of new people I guess it's a misprint in my book. No issues. Rulers granted different guilds the monopoly rights to produce and trade in specific products. It was therefore difficult for new merchants to set up business in towns, so they turned to the countryside. हाँ जी, अब देखो towns वगैरह में क्या था कि जो है already guilds बने हुए थे. It was very difficult for a new person to settle down. तो इन मर्चेंट्स ने क्या करा, दे डाइवर्टेड देयर अटेंशन टुवर्ड्स द कंट्री साइड. अब कंट्री साइड में क्या था, किसी घर में कोई किसी चीज में अच्छा है, दूसरे घर में अगर एक, भाई देखो हमें पता है जब इंडस्ट्रियलाइजेशन शुरू हो रहा था उस टाइम पे एग्रीकल्चर की भी बहुत अच्छी कंडीशन नहीं थी. जो फार्मर्स थे, पीजेंट्स थे, वो भी बड़ा परेशान थे क्योंकि कभी कोई प्रॉब्लम उनको फेस करनी पड़ती थी. तो अब क्या हुआ था, बहुत सारे लोग हर फैमिली में दोज हु वर इनटू एग्रीकल्चर, many of them they were jobless, they were unemployed. So these merchants when they diverted their attention towards the countryside, उन्होंने ये पाया कि बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो कि बहुत ही मतलब qualified हैं, जिनका एक अपना distinct style of making things है. तो वो crafts person ही हुआ करते थे, but because they had no access to the raw material, गरीबी एक तो वैसी poverty इतनी ज़्यादा थी, फिर आपके जो है cultivation agriculture जो इतना ज़्यादा develop भी नहीं हो पा रहा था, लोगों को प्रॉब्लम फेस कर रहे थे क्रॉप फेलियर हो की वजह से. तो उन्होंने क्या करा, इन मर्चेंट्स ने क्या करा, ऐसे लोगों को जो है फाइंड आउट करा और उनको अलग अलग मतलब काम दिए. कहा कि ठीक है तुम हमारे लिए एक पर्टिकुलर यूनिट का कुछ चीज बना दो. आप दूसरे को कहा ठीक है तुम उसका जो है दूसरी चीज बना दो. तो ऐसे इन्होंने क्या करा, इन्होंने ग्रुप ऑफ पीपल को ऑर्गेनाइज करा एंड दे आस्क्ड फॉर वर्क फ्रॉम देम. अब इससे क्या फायदा हुआ, इससे जो कंट्री साइड में जो लोग बेरोजगार थे, जो अनएम्प्लॉयड थे, जो जहां पे पॉवर्टी बहुत ज्यादा थी या किसी घर में ऐसा था कि भाई पैसा लाइवलीहुड चल ही नहीं पा रहा था उनका, तो ऐसे लोगों को एक बूस्ट मिला इससे, उनको एक हेल्प मिली, एक बहुत ही स्ट्रांग हेल्प ऐसे मिली कि इन्हें समझ में आया कि जो ये जो मर्चेंट्स हैं ये कहीं ना भाई इनको ये तो नहीं पता था कि बाहर कैसे शहरों में किस तरीके से टाउन्स में किस तरीके से मनी पेमेंट हो रहा है. तो इन्हें लगता था जितना ये दे रहे हैं वो हमारे लिए सफिशिएंट है. तो धीरे धीरे इन्होंने क्या करा, अपने आप को एक पर्टिकुलर आर्ट में जो है क्वालिफाई कर लिया और घर के सारे मेंबर्स जो है मिलके उस काम को करने लगे. जैसे अगर हम एग्जाम्पल लेते हैं हैंडलूम्स की बात अगर हम करते हैं, आप देखो जैसे जो आपने हैंडीक्राफ्ट और जो वीवर्स होते थे उस टाइम पे पुराने जमाने में, आज की डेट में भी अगर वो लोग हैं तो छोटे छोटे गांव देहात में जो छोटे छोटे घर होते हैं वहां पे क्या करते हैं, लोग चार लोग या पांच लोग, ये लोग लगे हुए हैं अपने ट्रेडिशनल जो भी इनके ट्रेडिशनल स्किल्स हैं उनको जो है पॉलिश करने में और उन्हीं पे वो लोग काम कर रहे हैं. जैसे आई गिव यू एग्जांपल ऑफ गुवाहाटी, व्हेन आई वाज इन गुवाहाटी एट दैट टाइम वी गॉट लाइक फ्रॉम द कॉलेज ओनली वी गॉट टू विजिट सम ऑफ द वीवर्स एंड द हैंडलूम वर्कर्स. सो व्हेन वी आस्क देम लाइक वी हैड गॉन फॉर अ डिसर्टेशन फॉर सम प्रोजेक्ट ओवर देयर. तो जब हमने उनसे पूछा कि भाई आप लोग किस तरीके से अपनी रोजी रोटी चलाते, बिकॉज एक जैसे वो लोग जो थे वो वहां के ट्रेडिशनल जो भी आपके कपड़े वगैरह है वो बनाते थे. तो हमने उनसे पूछा कि अगर जैसे मेखला चादर जो है असम का ट्रेडिशनल आउटफिट है, तो अगर